हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। आज हम आपको बताएंगे कि सैमसंग J7 प्राइम की FRP बाईपास कैसे की जाती है। आज इसको हम दो तीन मेथड से FRP बाईपास करने का बताएंगे आपको, कौन सी वर्क करती है ये देखते हैं। सबसे पहले हम अपने फ़ोन को किसी भी वाईफाई से कनेक्ट कर लेते हैं और मैं आपको चेक करा देता हूँ इसमें FRP लगी है या नहीं। ये देखिए, हमें पासवर्ड तो पता है नहीं, गूगल अकाउंट भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, इसमें FRP लगी हुई है। तो चलो देखते हैं कौन से मेथड से ये FRP बाईपास होती है। सबसे बैक आ जाते हैं और हम टॉक बैक ऑन करते हैं। होम बटन को 3 बार प्रेस करेंगे। अब L बनाएंगे। टॉक बैक सेटिंग्स, आपने बहुत सारी वीडियो देखी होगी, उसके अंदर एक टॉक बैक स्पीच सेटिंग्स कुछ करके ऑप्शन आता है, जो कि मेरे इस वाले फ़ोन में वो ऑप्शन आ ही नहीं रहा, जिससे कि हमें पता चलता है कि इसमें टॉक बैक वाला जो मेथड है वो काम नहीं करेगा। लेकिन फिर भी मैं आपको कंफर्म कराने के लिए चेक करा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, नहीं है। L बनाएंगे और यहाँ पे भी वो ऑप्शन होता है, लेकिन यहाँ पे भी वो नहीं है। अब हम इसको कैंसिल करते हैं, बैक जाते हैं, टॉक बैक ऑफ कर देते हैं। 3 बार फिर से इसको प्रेस करेंगे, टॉक बैक ऑफ हो जाएगी। अब चलते हैं सेकंड मेथड की तरफ, और उम्मीद है कि सेकंड वाले मेथड से ये 101% हो जाएगी। अब आपको एक सिम लेनी है जिसमें कि सिम लॉक लगा हो, और एक इजेक्टर पिन। और आपको एक बात और बता दूं, इसमें ना ब्लूटूथ की आपको ज़रूरत पड़ेगी। ब्लूटूथ जैसे बड्स हुए, नेक बैंड हुआ, कोई भी ब्लूटूथ आपका, इस सिम में लॉक लगा हुआ है। और इस सिम को हम इसके अंदर लगाएंगे। और आपको करना क्या है दोस्तों, जैसे ही हम इसको लगाएंगे तो जो सिम में पिन लगा हुआ है, आपके सामने कुछ ऐसी स्क्रीन आएगी। ठीक है। अब इसमें पीयू के लॉक आप देख रहे हो, ये सिम में ही लॉक लगा हुआ है। तो आपको क्या करना है, जैसे ही हम इसको सिम को बाहर निकालेंगे, तुरंत आपको पावर वाला बटन स्क्रीन ऑन करनी है। और ये आपका एक बारी में हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसमें आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। बिना मेहनत के तो कुछ नहीं मिलता है। अब लगभग मैंने भी इसमें 15-20 बार किया होगा, तब जाके ये ऑप्शन आया था। ये देखिए, अब मेरे सामने वो ऑप्शन आ चुका है। ओके करेंगे। अब देखते रहिए, जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे ही आपको करना है। ब्लूटूथ पे टच करके होल्ड करेंगे। अब देखो, ब्लूटूथ वाला ऑप्शन मेरा खुल गया है। अब मेरे पास तो नेक बैंड ही पड़ा था दोस्तों, तो मैंने उसी का यूज किया है। मैं अपनी नेक बैंड ले लेता हूँ ब्लूटूथ और इसको कनेक्ट करता हूँ। ये देखिए, ये आ गया है 2205। मैं इससे इसको कनेक्ट करूँगा।
और कनेक्ट करने के बाद आपको क्या है, अपना जो ब्लूटूथ का कॉलिंग वाला बटन होता है उसको क्लिक करके ओपन गूगल बोलना है। ओपन गूगल, ओके गूगल, आप कुछ भी बोल सकते हो। देखिए ये भी हमें यही कह रहा है कि ओके गूगल बोले, माइक पर टैप करके। तो मैं यहाँ पे बोल चुका हूँ ओके गूगल। देखिए हमारा ब्राउज़र ओपन हो चुका है। अब हम यहाँ पर क्रोम ओपन करेंगे। आपको टाइप करना है क्रोम। ये देखिए क्रोम आ चुका है, हमारा क्रोम ब्राउज़र ओपन हो चुका है। अब आपको सिंपली यहाँ पर VNROM टाइप करके सर्च करना है। बाईपास गूगल अकाउंट 2022 सबसे ऊपर वाला ही। और ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये डायरेक्ट हम अगर स्क्रीन लॉक पे आ जाते हैं तो इससे बहुत सारे फ़ोन तो हो जाते हैं, लेकिन अब देखते रहिए। मैं यहाँ पे सिंपली 1 2 3 4 टैप करता हूँ। ओके, स्किप। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि हमारा ये मेथड काम किया या नहीं। ये देखिए दोस्तों, हमारा स्क्रीन लॉक मांग लिया है 1 2 3 4। लो दोस्तों, हमारी गूगल FRP बाईपास हो चुकी है। हमारा ये ट्रिक ही काम कर गया है, हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी। अब आप स्किप कर दीजिए। नेक्स्ट, सॉरी बैक हो गया मुझसे। स्किप, स्किप, नेक्स्ट, मोर, एक्सेप्ट, स्किप, स्किप, फिनिश, ऑल डन। हमारी सैमसंग J7 प्राइम की FRP बाईपास हो चुकी है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। ये देखिए, आपको इनको इंस्टॉल करना है तो कीजिए, वरना मॉडिफाई करके सभी ऐप्स को आप हटा भी सकते हैं। जिसकी आपको ज़रूरत है वो इंस्टॉल कीजिए, नहीं तो आप अनचेक कीजिए और नेक्स्ट कर दीजिए। ये देखिए हमारी FRP बाईपास हो चुकी है। अब आप अपना फ़ोन यूज कर सकते हैं। ओके।